You may think about the questions which you may ask. If you wish, you may ask any question in the meantime the things are setting. You may think over the questions, whatever we read so far. No question has not been started yet. Question answer session will be started shortly. But you may think about the questions. The slaughtering has been started. I hope we will not be slaughtered through this sales tax act. It's a pre-Eid slaughtering. Thank you for bearing me with patience. Now we may start question answer session. I welcome Mr. Mumtaz Ahmed, the member SRB. Any question? Yes, please. If mic is provided, it will be better. I have four questions with you. Basically, if you ask one by one, it will be better. Yeah. What kind of services falls under the category of contractual execution of work, furnishing supplies? Actually, as I told you, if we interpret that in detail, it will be a long list and everything will be coming in this entry. But in our interpretation, we thought about this particular entry ke jo taxable services already hain, usko agar kisi supplies ke contract mein ya works ke contract mein dal diya jaye, to us surat mein wo taxable hogi. Already taxable hona uska zaruri hai. Second question is, if a company registered in Sindh providing the services to its customer having the registered office in Punjab or other province, is this tax services taxable or not? It is not taxable. Not taxable. Similarly, the company having the customers having the registered office in Punjab and his project in executing in Sindh, in that scenario, the taxable services applicable or not? It will be taxable because services is rendered in Sindh. Yes. That particular portion will be taxable in Sindh. Okay. My third question is the company customer is registered office in Sindh, but his project office in Punjab or any other province, services is taxable or not? If project office is outside Sindh, it will not, strictly speaking, it should not be taxable. But the wording is problematic. It should be interpreted properly. Otherwise, there will be dispute between the provinces. Okay. Accordingly, our view is this, it will not be taxable. Okay. Except that part whereby the services recipient is in Sindh. Thank you. Any other? Mic here. Yes. Hello, Asan sir. Sir, my name is Arshad Iqbal. I'm from Siemens, Pakistan. सर कह रहे ये था कि सेस ऑन सर्विसेज में दो शेड्यूल हैं, एक शेड्यूल वन है, एक शेड्यूल टू है. शेड्यूल वन जो है वो ये बताता है कि ये सर्विसेज हैं जिसके ऊपर सिंध रेवन्यू जो है वो टैक्स लगा सकती है,
और सेकंड शेड्यूल वो है जिस पे टैक्स लगा दिया गया है। इस पे सर ऐसा है कि एक एंट्री आ रही है फर्स्ट शेड्यूल के अंदर 98.14 जिसपे है कॉन्ट्रेक्टर्स ऑफ बिल्डिंग इंक्लूडिंग वाटर सप्लाई गैस सप्लाई सैनिटरी वर्क ब्रिजेस इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल वर्क्स इंक्लूडिंग एयर कंडीशनिंग हॉर्टिकल्चर वर्क्स विद द डिसिप्लिन ऑफ वर्क्स इंक्लूडिंग टर्नकी प्रोजेक्ट्स। और एक सेकंड शेड्यूल नंबर टू में आ रही है कॉन्ट्रेक्चुअल सर्विस वाला इशू 98.09 जिसके अंदर वो कॉन्ट्रेक्चुअल एजुकेशन के बारे में जिक्र किया हुआ है। तो ये जो फर्स्ट एंट्री है 98.14 ये सेकंड शेड्यूल में इंक्लूड नहीं है। अब हमारे जो है प्रोजेक्ट्स जो होते हैं पावर जनरेशन के या जिसमें इलेक्ट्रिकल वर्क भी होता है मैकेनिकल वर्क भी होता है जो टर्न की भी होते हैं नॉन टर्न की भी होते हैं सारे के सारे, और हम ये समझते हैं कि ये जब ये जो डेफिनेशन है ये कंप्रीहेंसिवली हमारे प्रोजेक्ट्स को कवर करती है ना कि कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट में होता है, क्योंकि कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट जो है वो एक तरह का ओमनीबस क्लॉज है जिसमें आप जिसको भी मर्जी करना चाहें तो कवर कर सकते हैं, लेकिन ये जो है ये स्पेसिफिक डिफाइन करता है हमारे प्रोजेक्ट्स के केस में। तो हम ये समझते हैं कि इसमें हम फॉल करते हैं और इसमें हमें एग्जम्पशन मिलनी चाहिए हमारे प्रोजेक्ट्स के इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट्स के हवाले से। आपको अलग से एग्जम्पशन की तो ज़रूरत नहीं है नंबर वन जी। नंबर टू टर्नकी कॉन्ट्रैक्ट का के अंदर दो पोर्शन हो सकते हैं ना, एक सप्लाई पार्ट होगा और एक सर्विसेज पार्ट होगा। सर्विसेज पार्ट जो है वो टैक्सेबल होगा उसका वो पोर्शन जो सिंध के अंदर जी। अच्छा जो सिंध के अंदर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जी, जो सिंध के अंदर प्रोजेक्ट और जो पंजाब में या इंडिया पंजाब में या कहीं और चल रहे हैं वो टैक्सेबल नहीं होंगे सो फार एज द सिंध सेल्स टैक्स लॉ इज कंसर्न। क्योंकि हमने ये क्लेरिफिकेशन के लिए अप्लाई किया था सिंध रेवेन्यू बोर्ड को जी, तो अभी तक हमें कोई जवाब आया नहीं है उसके। वो जवाब इतनी जल्दी नहीं आएगा बिकॉज इट्स अ टिपिकल एंट्री और लेकिन देयर इज अ वेरी गुड थिंग कि मुमताज़ साहब भी यहाँ हैं और अख्तर जमील साहब भी यहाँ हैं, दो मेंबर्स यहाँ हैं और चेयरमैन साहब भी आएंगे और Q&A एक वन आवर का है ठीक है। तो जितनी भी ऐसे आपके कुर्बानी की चीज़ें हों वो आप इनसे पूछ सकते हैं, देयर इज़ वन लॉन्ग आवर ऑफ क्वेश्चन आंसर सेशन ठीक है, लेकिन इन माई व्यू इट विल बी इंटरप्रेटेड लाइक दिस। ओके थैंक यू सर। एक्सक्यूज मी, इससे मुतालिक सवाल ये है कि नाउ इफ दिस कंस्ट्रक्शन वर्क्स आर टैक्सेबल विच आर परफॉर्म्ड इन सिंध, तो उसके अंदर जो मटेरियल बाय कर रहे हैं फॉर एग्जांपल सीमेंट है उसके ऊपर जो सेल्स टैक्स जो FBR को पे हो रहा है क्या वो इनपुट आउटपुट एडजस्टमेंट मिल जाएगी उसकी? उसमें डुप्लीकेशन नहीं होगी, सीमेंट पोर्शन टैक्सेबल नहीं होगा। और जितने भी इंटरप्रिटेशंस आ रही हैं जितने भी रूल्स डिज़ाइन हुए हैं उन तमाम जगहों के ऊपर रीइंबर्समेंट्स और सप्लाईज का पोर्शन वो एक्सक्लूडेड है और नेचुरली कभी भी मतलब देयर इज़ अ जिस्ट ऑफ द लॉ एज वेल, द जिस्ट ऑफ लॉ इज सर्विस ठीक है, चाहे कॉन्स्टिट्यूशन ले लें चाहे NFC अवार्ड ले लें, उन सारी चीज़ों को देखते हुए सिर्फ सर्विसेज के को की पोर्शन सिंध को दी गई है, तो इसे बाहर नहीं निकलेगी सिंध SRB ठीक है ना SRB के लॉज। व्हाट आई अंडरस्टैंड कि आप ये कह रहे हैं कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस होगी उसमें से मटेरियल पार्ट निकाल के सर्विस पार्ट पे होगा, बट नॉर्मली कॉन्ट्रैक्ट्स जो साइन होते हैं वो इस तरह से नहीं होते, वो तो एक कॉम्पोजिट प्राइस होती है। अब अनफॉर्चुनेटली और अफॉर्चुनेटली आपको अलग अलग करनी पड़ेगी प्राइस, और इवन इन द पास्ट नेचुरली हमें इनकम टैक्स को भी देखना है सेल्स टैक्स को भी देखना है सारी चीज़ों को भी देखना है, इन द पास्ट भी नेचुरली वहाँ तो कॉन्ट्रैक्ट का वर्ड मौजूद है सेक्शन 153 में, इसीलिए आप कॉन्ट्रैक्ट में 153 में जाते थे और 6% दे देते थे, हालांकि आपके पास चांस था वहाँ पे भी कि सप्लाई का पोर्शन अलग करके 3.5% की डिडक्शन कराएं और सर्विसेज का पार्ट अलग करके उसको 6% पे टैक्स करवाएं। तो इट इज़ ऑलवेज बेटर कि टर्न की कॉन्ट्रैक्ट भी करें तो सेपरेट कर दें उस कॉन्ट्रैक्ट को, दैट विल बी यूजफुल फॉर यू, और अब और ज़्यादा यूजफुल होगा और इम्पॉर्टेंट होगा कि उस कॉन्ट्रैक्ट को ब्रेक कर दें। एक्सक्यूज मी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर, माय नेम इज वसीम रजा फ्रॉम न्यू जुबली इंश्योरेंस, जुबली जनरल इंश्योरेंस कंपनी। हाजी मेरे सवाल ये रेज स्टैंड अप आई ओके थैंक यू सर, ये मेंबर मौजूद हैं अभी मेंबर, FED लॉ अभी तक विड्रॉ नहीं हुआ है FBR से जी, ये पहला सवाल। दूसरा सवाल ये कि बस इसी को जवाब दे दूं पहले, FED लॉ विड्रॉ नहीं हुआ है, यू आर वेरी राइट, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन आपके फेवर में है सिंध के, और इसीलिए लास्ट जो प्रेजेंटेशन है वो मुमताज़ साहब की है कॉन्स्टिट्यू